अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्लि सय्यदना मौलाना मुहम्मदन व आलि मुहम्मदन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। शुरू करता हूँ अल्लाह का नाम लेकर जो सबसे बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। ये हम आपको बताएंगे कि हम कैसे जानवरों को तैयार करते हैं और कैसे क्या करते हैं। ये अब बिल्कुल रिलैक्स होकर बैठे हैं, खाना खूना वगैरह ये खाकर अपना चारा पानी पूनी पी कर बैठे हैं। अब रात के टाइम पे इनकी खुरलियाँ चारे की भी और पानी की बिल्कुल खाली हैं, ना भी इनको पानी मिलेगा और ना चारा मिलेगा। सुबह के वक्त जब हम इनको अंदर बांधेंगे, अंदर लेकर जाएंगे, उस वक्त इनको चारा भी मिलेगा और इनको पानी भी मिलेगा। ये इनके बाहर की जगह है। अब हम आपको अंदर दिखाते हैं कि अंदर इनका चारा हमने डाल दिया हुआ है। जब सुबह इनको अंदर बांधेंगे तो इसके ऊपर इनका खुराक का वंडा जो होता है हम वो डाल देंगे। हम बेसिकली यूज़ करते हैं तूड़ी, जिन्हों असी पंजाबी ज़्यादा भूं, असी भूं यूज़ करने भूं तो चौकर पा छड्या, चौकर वंडा पा के ना असी वो इन्हों पेंदे होंदे हैं। तो ये जो फ्रंट पे बैठा है ये नुकर है, सफ़ेद नुकर है, प्योर नुकरी नस्ल का है। ये कान इसके ब्लैक हैं, बिल्कुल भाई जो है एंड से वो ब्लैक है। ये आगे वलैती साहिवाल सब मिक्स हैं। ये हमारी है लाट कुर्बानी की, हम कुर्बानी पे इनको सेल करेंगे इंशाल्लाह। अगर ज़िंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी। ओके, अल्लाह हाफिज़, खुदा हाफिज़।